नमस्कार, कविता's प्लेट में आपका स्वागत है। कोविड-19 कोरोना से हम सबकी जंग अब भी जारी है। इनफैक्ट अब तो और ज़्यादा सावधानी की बारी है, क्योंकि हम सब ने अपने घरों से बाहर निकलना, काम पर जाना शुरू कर दिया है। बट हमें इससे डरना नहीं, इससे लड़ना है, अपनी इम्यूनिटी बढ़ाकर। मेरे पास काफ़ी रिक्वेस्ट आई कि मैं आपके साथ इम्यूनिटी बूस्टर काढ़े की रेसिपी शेयर करूं। तो आज मैं आपको बहुत ही सिंपल और टेस्टी, हाँ जी टेस्टी भी, काढ़े की रेसिपी बताऊंगी, जिससे आप सुबह खाली पेट पीकर अपनी इम्यूनिटी बढ़ा सकते हैं। ये कोरोना के मरीज़ों को भी जल्दी रिकवर होने में हेल्प करेगा। मैं ये 4 लोगों के लिए बता रही हूँ। आपको जितनी ज़रूरत हो आप उसके हिसाब से इसकी क्वांटिटी कम या ज़्यादा कर सकते हैं। इसके लिए हमें चाहिए 6 कप पानी, 1 से 1.5 इंच अदरक का टुकड़ा, 1 से 1.5 इंच कच्ची हल्दी, 8-10 तुलसी के पत्ते, 3-4 बड़ी मुनक्का, 1 बड़ी इलायची, 2 छोटी इलायची, 4-5 लौंग लवंग, 8 से 10 काली मिर्च, 1-1.5 इंच दालचीनी का टुकड़ा, 2 टुकड़े मुलट्ठी के। मुलट्ठी हमारे गले के लिए और खांसी के लिए बहुत ही अच्छी होती है। अगर आपको मुलट्ठी ना मिले या आपके पास ना अवेलेबल हो तो आप इसके बिना भी ये काढ़ा बना सकते हैं। 2 ये छोटी डंडी गिलोय की, गिलोय एक पौधा होता है उसकी डंडी है ये। 1 नींबू का रस, आधा चम्मच सेंधा नमक और 2-3 चम्मच गुड़। आप इसकी जगह शहद भी ले सकते हैं। सबसे पहले एक बर्तन लीजिए और उसमें 6 कप यानी कि तकरीबन 1.5 लीटर पानी डालकर गर्म होने के लिए रख दें। थोड़ा गर्म होने पर इसमें हम हल्दी और अदरक का टुकड़ा कूट कर डाल देंगे। अगर आपको कच्ची हल्दी ना मिले तो आप ½ टीस्पून हल्दी का पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं, और ऐसे ही अदरक की जगह आप ½ टीस्पून सौंठ का पाउडर भी ले सकते हैं। हम तुलसी पत्ता और मुनक्का को हाथ से तोड़कर इसमें ऐड करेंगे। बाकी की सामग्री को भी दरदरा कूटकर हम पानी में ऐड करेंगे। लौंग, इलायची, काली मिर्च, दालचीनी, मुलट्ठी और गिलोय। एक उबाल आने के बाद इसे हम 15 से 20 मिनट तक स्लो गैस पे उबलने देंगे। तो चलिए अब इसे बनाते हैं टेस्टी वाला काढ़ा। इसके लिए इसमें हम मिलाएंगे नींबू का रस, नमक और गुड़। ये तीनों चीज़ें आप अपने टेस्ट के हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं, और डायबिटिक्स यानी कि शुगर के मरीज़ गुड़ या शहद को अवॉइड करें, वो ना डालें। हमारा काढ़ा तैयार है। इसे कप में छानकर गरम गरम ही पिएं और अपनी इम्यूनिटी इतनी स्ट्रॉन्ग करें कि कोरोना वायरस आपको छू भी ना पाए। तो लीजिए दोस्तों, कविता's प्लेट में आज रेडी है ये हेल्दी इम्यूनिटी बूस्टर और यम्मी काढ़ा, कोरोना के खिलाफ जंग में आपका एक हथियार। तो सबसे पहले तो मैं ही अपनी इम्यूनिटी बढ़ा लूं भाई। यम्मी है, काढ़े वाला टेस्ट नहीं है, पी के देखिए। स्वस्थ रहें, व्यस्त रहें, मस्त रहें, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें।